Good morning, students. Today we'll start our new chapter, the chapter number 6, that is aggregate demand and its components. Okay, students, as we have studied in our 11th class about the demand, okay, but that demand was either individual demand or market demand. Okay, now we are discussing about the aggregate demand. That means this is the sum total demand of all the commodities or all the goods and services which are produced in the economy. Okay, that means अब हम एक country की या एक economy की demand को study करेंगे, ना तो यहाँ पे एक particular market की demand की बात हो रही है और ना ही एक particular individual की demand है, ठीक है? Okay, so it is the demand of all goods and services. Okay, it is the demand of all goods and services which are produced within the boundaries of a country. Okay, so एक country की boundary के अंदर जो produce हुआ है, ठीक है, उन goods and services के जो demand है उनको हम aggregate demand कर कहते हैं. Okay, so basically the demand has relationship with price and income. Okay, but here we are discussing with the income level. Okay, the relationship of aggregate demand with income level. Okay, basically it has relationship with price as well as income. Okay, so price ke sath hum 11th mein jo individual and market demand schedule padhe the, theek hai, wo price ke sath relationship dikha rahe the, theek hai, and income ke sath hi, theek hai, hum dono relationship padhe hain. Now the relationship of aggregate demand with price and income we will discuss in this chapter. Okay, so if the price, demand is related with price, if the demand is related with price, that means it will have a negative relation, or it will show a negative relationship with the price. That means if price increases, okay, if price increases, the AD or the demand will decrease. Okay, agar price increase hoga to demand decrease ho jayegi, and vice versa, agar price decrease hoga to demand increase ho jayegi. Theek hai, ye hum pehle bhi padh chuke hain. And it has direct relationship with income level. Okay, income level ke sath iska direct relationship hai. That means if income level or the level of income rises, the demand or aggregate demand will also increase. Okay, so if the level of income rises, okay, the demand will or AD will also increase or rise. Okay, so it has a direct relationship with income. Clear? In this class, okay, in 12th class, we will have the relationship of AD with income only. Okay, we will discuss the aggregate demand concept in relation to income. Okay, price wala jo concept hai, wo hame yahan pe nahi padhna hai, theek hai, hum sirf income ke relation mein hi iska discussion karenge. Okay, so with the relation, it has direct relation with income. Agar income level increase hogi to demand bhi increase ho jayegi, and vice versa means income agar decrease hoti hai to demand bhi decrease ho jayegi. Okay, so now how do we calculate or count that jo aggregate demand hai wo kitni hai, theek hai, aur kis tarike se wo react karegi. Okay, so it is not generally, or basically it is not possible, or it is not feasible to count the actual quantities of goods and services which are being demanded. Okay, लोगों के द्वारा जो goods and services demand की जा रही है उनकी actual quantity को measure करना possible नहीं है, ठीक है, feasible नहीं है. Okay, so we measure the aggregate demand or the level of aggregate demand with respect to the expenditure. ओके, टोटल एक्सपेंडिचर, जितना खर्चा लोगों ने गुड्स एंड सर्विसेज को खरीदने के लिए, या यू कैन से कंजम्पशन एक्सपेंडिचर हम कह सकते हैं उसको. ओके, बेसिकली जो गुड्स एंड सर्विसेज को खरीदने के लिए जो खर्चा किया गया है या किया जाता है उसको हम कंजम्पशन एक्सपेंडिचर का नाम देते हैं. ओके, सो वी विल मेजर द एग्रीगेट डिमांड विद द हेल्प ऑफ कंजम्पशन एक्सपेंडिचर. ओके, सो द एक्सपेंडिचर और द कंजम्पशन एक्सपेंडिचर मेड बाय जनरल पब्लिक ऑन buying of goods and services. Okay, that consumption expenditure will help to measure the level of aggregate demand. Okay, aggregate demand ko measure karne ke liye hum consumption expenditure ko measure karenge. Now we will be discussing only the amount. Okay, or you can say consumption expenditure ko hum do parts mein divide karte hain. Ek to actual expenditure which is made,
ओके, विच इज डन बाय द पीपल टू कंज्यूम, एंड द अदर वन इज द प्लान्ड एक्सपेंडिचर. ओके, दैट मीन्स द अमाउंट ऑफ मनी पीपल विश टू स्पेंड ऑन सर्टेन गुड्स एंड सर्विसेज. ओके, वो अमाउंट ऑफ मनी जो लोग जो खर्च करने के लिए लोग चाह रहे हैं या खर्च करना चाहते हैं गुड्स एंड सर्विसेज को कंज्यूम करने के लिए. ओके, सो द अमाउंट ऑफ मनी विच एक्चुअली पीपल विश टू स्पेंड टू बाय सम गुड्स एंड सर्विसेज, और यू कैन से द अमाउंट ऑफ मनी विच द पीपल प्लान टू स्पेंड ऑन बाइंग ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. ओके, गुड्स एंड सर्विसेज को खरीदने के लिए कितना खर्च करना चाहते हैं, दैट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ एग्रीगेट डिमांड. ओके, क्लियर? सो एग्रीगेट डिमांड को मेजर हम कैसे करते हैं? एग्रीगेट डिमांड क्या है? एग्रीगेट डिमांड इज द सम टोटल एक्सपेंडिचर और सम टोटल ऑफ एक्सपेंडिचर विच पीपल प्लान टू स्पेंड. ओके, सो एडी इज इन रिस्पेक्ट टू इनकम, एडी इज द प्लान कंजम्पशन एक्सपेंडिचर. ओके, सो इन रिलेशन टू इनकम व्हाट इज एडी? एडी इज द प्लान कंजम्पशन एक्सपेंडिचर. ओके, सी फॉर कंजम्पशन एक्सपेंडिचर. क्लियर? सो इट इज द प्लान कंजम्पशन एक्सपेंडिचर. क्लियर? और मोर इलैबोरेटिवली यू कैन से द सम टोटल अमाउंट ऑफ मनी विच द पीपल प्लान टू स्पेंड ऑन बाइंग गुड्स एंड सर्विसेज. ओके, द सम टोटल अमाउंट ऑफ मनी और द सम टोटल एक्सपेंडिचर विच द पीपल प्लान टू. ओके, विच द पीपल प्लान टू. क्लियर? दैट इज द प्लान कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, विच द पीपल प्लान टू स्पेंड. ओके, वो अमाउंट ऑफ मनी जो लोग या वो अमाउंट ऑफ मनी जो कि लोग खर्च करना चाहते हैं गुड्स एंड सर्विसेज को परचेज करने के लिए. ओके, सो एग्रीगेट डिमांड इज द प्लान कंजम्पशन एक्सपेंडिचर. ओके, क्लियर? एक तो एग्रीगेट डिमांड क्या है? ये एक इकोनॉमी में प्रोड्यूस की गई गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड है, ठीक है? किसी इंडिविजुअल या मार्केट की डिमांड नहीं है, एक इकोनॉमी में प्रोड्यूस की गई सभी गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड है. ओके, सेकंड इसको मेजर करते हैं एक्सपेंडिचर लेवल से. ओके, एंड इट इज द प्लान एक्सपेंडिचर, नॉट एक्चुअल एक्सपेंडिचर. जो एक्चुअली में खर्च किया है ये एग्रीगेट डिमांड का पार्ट नहीं बनता, ठीक है? एक्चुअल प्लस मीन टोटल अगर हम मान के चले तो प्लान कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, जिसमें एक्चुअल भी आ जाएगा बाद में कर लेंगे उसमें से कुछ, ठीक है? एंड द अमाउंट विच द पीपल विश टू स्पेंड. ओके, जितना कि वो खर्च करना चाहते हैं, ठीक है? प्लान टू स्पेंड और विश टू स्पेंड ऑन बाइंग ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. दैट मीन्स इट डू नॉट हैव एनी रिलेशनशिप विद एक्चुअल एक्सपेंडिचर. लोगों ने उसको खरीदा या नहीं खरीदा, खर्च किया या नहीं किया, उससे इसका रिलेशनशिप नहीं है. इट इज जस्ट अ प्लान्ड कंजम्पशन एक्सपेंडिचर. ओके, और द अमाउंट ऑफ मनी विच द पीपल विश टू स्पेंड. ओके, एक्चुअली स्पेंड किया या नहीं किया डजेंट मैटर. ओके, ये प्लान्ड कंजम्पशन एक्सपेंडिचर की एरिया है. नेक्स्ट थिंग, एग्रीगेट डिमांड इज मेजर्ड फॉर अ पीरियड ऑफ टाइम, नॉट अ नॉट एट अ पॉइंट ऑफ टाइम. ओके, इट इज मेजर्ड एट अ और यू कैन से इट इज मेजर्ड फॉर अ पीरियड ऑफ टाइम. ओके, इट इज मेजर्ड फॉर अ पीरियड ऑफ टाइम, मेजर्ड फॉर अ पीरियड ऑफ टाइम. सो पॉइंट ऑफ टाइम एंड पीरियड ऑफ टाइम से हमें क्या चीज पता चलती है? वेदर इट इज अ फ्लो कॉन्सेप्ट और अ स्टॉक कॉन्सेप्ट. ये एक फ्लो कॉन्सेप्ट है या फिर एक स्टॉक कॉन्सेप्ट है. सो पीरियड ऑफ टाइम है, ठीक है? दैट मीन्स ओवर अ ईयर, फॉर अ मंथ, ओके, फॉर्टनाइटली यू कैन से, और कपल ऑफ ईयर्स हम मेजर करते हैं, ठीक है? सो दैट विल बी द पीरियड ऑफ टाइम. क्लियर? सो अकॉर्डिंग टू दिस पीरियड ऑफ टाइम, इफ एग्रीगेट डिमांड इज मेजर्ड फॉर अ पीरियड ऑफ टाइम, सो एग्रीगेट डिमांड विल बी कंसिडर्ड एज अ फ्लो कॉन्सेप्ट. सो एग्रीगेट डिमांड बिकेम अ फ्लो कॉन्सेप्ट. ओके, बिकॉज इट इज मेजर्ड फॉर अ पीरियड ऑफ टाइम. क्लियर? जैसे कि एक पीरियड ऑफ टाइम के लिए मेजर किया जाता है, सो हम एग्रीगेट डिमांड को क्या कहेंगे? इट इज अ फ्लो कॉन्सेप्ट. ओके, ये एक फ्लो कॉन्सेप्ट है, नॉट अ स्टॉक कॉन्सेप्ट, बिकॉज एक पर्टिकुलर डेट को नहीं मेजर कर रहे हैं कि कितना हमने खर्च किया है. ओके, पूरे साल का, पूरे मंथ का, ठीक है, या पूरे हफ्ते का, लाइक दैट. ओके, कितना खर्च करना चाहते हैं लोग उसके बेस पे हम इसको मेजर करते हैं. सो इट इज अ फ्लो कॉन्सेप्ट. ओके, नेक्स्ट हम एग्रीगेट डिमांड शेड्यूल एंड एग्रीगेट डिमांड कर्व को डिस्कस करेंगे, ठीक है? जैसे हम डिमांड कर्व में पढ़ते थे कॉस्ट थ्योरी ऑफ डिमांड में, ठीक है? तो वैसे ही हम एग्रीगेट डिमांड के लिए शेड्यूल एंड कर्व बनाएंगे.
तो दो कॉम्पोनेंट्स हो जाएंगे उस शेड्यूल या उस कर्व के कि हमने किसकी रिलेशनशिप में एग्रीगेट डिमांड को डिस्कस करना है, इनकम के रिलेशन में, ठीक है। तो दो कॉलम्स हम बना रहे होंगे, फर्स्ट कॉलम इनकम लेवल और दूसरा कॉलम एग्रीगेट डिमांड। दैट मीन्स हमने पढ़ा है कि एग्रीगेट डिमांड और इनकम दोनों ही बोथ हैव अ क्लोज रिलेशनशिप एंड दे आर डायरेक्टली रिलेटेड टू ईच अदर। दैट मीन्स इफ इनकम लेवल राइजेस द एग्रीगेट डिमांड विल ऑल्सो इंक्रीज। ओके, सो एग्रीगेट डिमांड शेड्यूल वी विल हैव टू, और वी हैव टू कॉलम। इन वन कॉलम वी विल शो इनकम एंड इन द अदर कॉलम वी विल शो एग्रीगेट डिमांड। ओके, सो हमें एक चीज शेड्यूल बनाते वक्त एक और चीज ध्यान में रखना है कि जो इनकम और एग्रीगेट डिमांड है, ठीक है, इनकम और एग्रीगेट डिमांड है दोनों पॉजिटिवली रिलेटेड हैं, डायरेक्टली रिलेटेड हैं। दैट मीन्स इनकम लेवल इंक्रीज होगी तो एग्रीगेट डिमांड भी इंक्रीज होगी। बट एक और पॉइंट है कि जब हम शुरू करते हैं एट द पॉइंट ऑफ ओरिजिन और वेरी इनिशियली, ठीक है, इनकम हम जीरो लेके चल रहे हैं। ओके, दैट मीन्स जब हम कुछ भी नहीं कमा रहे थे, कुछ भी अर्न नहीं कर रहे थे, एट द लेवल ऑफ और जीरो लेवल ऑफ इनकम। बट कंजम्पशन, दैट मीन्स एग्रीगेट डिमांड, उसको हम कंजम्पशन भी कह सकते हैं क्योंकि हमने क्या लिया, वो सभी गुड्स एंड सर्विसेज का कंजम्पशन। ओके, सो कंजम्पशन लेवल या फिर एग्रीगेट डिमांड कभी भी जीरो से स्टार्ट नहीं होता है। रीजन बीइंग, सॉरी, अगर हम कुछ कमा रहे हैं या नहीं, इट डजेंट मैटर वेदर अ पर्सन इज अर्निंग और नॉट, बट फॉर सर्वाइवल ही और शी हैज टू कंज्यूम समथिंग। ओके, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर उसे करना पड़ेगा ही पड़ेगा, या कंज्यूम कुछ ना कुछ कर ही रहा होगा, चाहे वो कुछ अर्न कर रहा है या नहीं कर रहा है। दैट मीन्स एट जीरो लेवल ऑफ इनकम देर विल ऑलवेज बी ए कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। ओके, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर हमेशा वहाँ पे होगा। दैट मीन्स एडी विल नेवर स्टार्ट फ्रॉम जीरो और पॉइंट ऑफ ऑरिजिन। ओके, एडी जीरो से स्टार्ट नहीं होगी। सो हम शेड्यूल बनाते हैं, दैट इज द एडी शेड्यूल वी आर ड्रॉइंग। वॉट इज शेड्यूल? शेड्यूल इज द टेबुलर प्रेजेंटेशन। ओके, सो शेड्यूल इज द टेबुलर प्रेजेंटेशन ऑफ एग्रीगेट डिमांड एंड इनकम। इनकम और एग्रीगेट डिमांड का जो टेबुलर प्रेजेंटेशन है, टेबल की फॉर्म में जब हम उनको दिखा रहे हैं, उसको हम कहते हैं शेड्यूल। ओके, एग्रीगेट डिमांड शेड्यूल। दो कॉलम्स होंगे हमारे पास। ओके, ये फर्स्ट कॉलम जिसमें हम इनकम दिखा रहे हैं वाई। ओके, इनकम को हम वाई से डिनोट करते हैं, क्लियर। एंड सेकेंड कॉलम हमारा एडी है। सो दिस इज द शेड्यूल। हमने कहा इनकम जीरो है, ठीक है, जब हम कुछ भी नहीं अर्न कर रहे हैं, देन द इनकम इज जीरो। ओके, एट दिस लेवल एडी विल बी देयर। ओके, और यू कैन से एडी विल नेवर स्टार्ट फ्रॉम जीरो बिकॉज फॉर सर्वाइवल अ पर्सन हैज टू कंज्यूम समथिंग। ओके, चाहे वो बोरो करके कर रहा हो, ठीक है, ये उसको कंज्यूम करना पड़ेगा ही पड़ेगा सर्वाइवल के लिए। कुछ ना कुछ कंजम्पशन एक्सपेंडिचर जरूर होगा एट जीरो लेवल ऑफ इनकम। ओके, सो इनकम जीरो है बट एडी जीरो नहीं होगी। सपोज एडी इज 10। ओके, एग्रीगेट डिमांड हमने 10 दिखाया है। नाउ इनकम स्टार्ट राइजिंग। ओके, अब इनकम जनरेट होना शुरू हो जाती है, दैट मीन्स इनकम राइज होना शुरू हो जाती है, ठीक है। सो इनकम विल राइज 20। ओके, ऑब्वियसली जब इनकम इंक्रीज होगी तो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी इंक्रीज होगा। ओके, इनकम इंक्रीज होगी तो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी इंक्रीज होगा, ठीक है। सो कहीं ना कहीं जाके इनकम और कंजम्पशन इक्वल भी होंगे, तो बेटर है हम दोनों में मल्टीपल जंप्स लेके चले। सो इट इज 20, क्लियर। 40, 30, 60, 40। ओके, फॉर एग्जाम्पल दिस इज आर एडी शेड्यूल। ओके, एग्रीगेट डिमांड शेड्यूल। वी कैन सी दैट व्हेन कुछ पॉइंट्स हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ओनली 3 पॉइंट्स, क्लियर, इस शेड्यूल से 3 पॉइंट्स में इसको कंक्लूड करते हैं। द फर्स्ट पॉइंट, व्हेन इनकम लेवल इज जीरो और व्हेन द इनकम वाज जीरो
aggregate demand was not zero or is not zero, okay? Because for survival, one has to consume something, or one will consume something, okay? Or there will be consumption expenditure for their survival, okay? They have to do, okay? सर्वाइवल के लिए, जीवित रहने के लिए उन्हें कुछ ना कुछ तो खर्च करना ही करना पड़ेगा, इवन इफ द इनकम लेवल इज जीरो, ओके? सो वो कैसे करेंगे? मीन्स बोरो कर रहे हैं हमें, ठीक है? और फ्रॉम बैगिंग और समवट एल्स, ओके? सो कंजम्पशन जरूर होगी वहाँ पे, तो एग्रीगेट डिमांड डिमांड होगी गुड्स एंड सर्विसेज की, बेशक से इनकम है या नहीं है, ओके? नेक्स्ट, व्हेन द इनकम स्टार्ट जनरेटिंग और व्हेन द इनकम लेवल राइजेज, ओके? ऑब्वियसली वेरी बेसिक कॉन्सेप्ट, इफ द इनकम ऑफ द कंज्यूमर इंक्रीजेज, ही और शी ऑल्सो इंक्रीज देयर कंजम्पशन लेवल, ओके? जब इनकम इंक्रीज होती है तो हम अपने खर्चे भी बढ़ा देते हैं, ठीक है? तो कंजम्पशन लेवल इंक्रीज हो जाएगा जब इनकम इंक्रीज होगी, ओके? सो एज एंड व्हेन इनकम इंक्रीजेज द कंजम्पशन लेवल और एडी ऑल्सो स्टार्ट राइजिंग, ओके? सो एडी भी इंक्रीज होता है, क्लियर? नेक्स्ट, सेकेंड स्टेप पे हमारा इनकम और एग्रीगेट डिमांड इक्वल हो गए हैं एक दूसरे के, ठीक है? दैट मीन्स एग्रीगेट डिमांड और इनकम इक्वल है, दैट मीन्स जितना कमा रहा है उतना खर्च कर रहा है, ठीक है? मीन्स वाई इज इक्वल टू ए डी, ओके? वाई इज इक्वल टू ए डी मीन्स जितना अर्न कर रहा है उतना खर्च कर रहा है, ठीक है? जितना कमा रहा है उतना खर्च कर दे रहा है, ठीक है? देर आर नो सेविंग्स, कोई भी सेविंग्स नहीं है, लेफ्ट ओवर अमाउंट नहीं है जो इनकम में से उसके पास बचे, ओके? क्लियर? सो ए डी एंड वाई इक्वल है। नेक्स्ट, एट द थर्ड पॉइंट, वाई सरपासेस एग्रीगेट डिमांड, इनकम राइजेज मोर देन द एग्रीगेट डिमांड और कंजम्पशन, ओके? बोथ आर साइमल्टेनियसली राइजिंग और इंक्रीजिंग बट नॉट इन द सेम प्रोपोर्शन, क्लियर? दोनों ही इनकम और एग्रीगेट डिमांड इंक्रीज तो हो रहे हैं बट बोथ आर नॉट इंक्रीजिंग और राइजिंग इन द सेम प्रोपोर्शन ऑलवेज, ओके? यू कैन से ऑलवेज इनकम राइजेज मोर रैपिडली देन द कंजम्पशन और एग्रीगेट डिमांड, और यू कैन से आफ्टर रीचिंग अ सर्टेन पॉइंट, एट अ सर्टेन पॉइंट, आफ्टर रीचिंग एट अ सर्टेन पॉइंट, इनकम सरपासेस द कंजम्पशन एक्सपेंडिचर और एग्रीगेट डिमांड, ओके? दैट मीन्स एक सर्टेन लेवल पे पहुंचने के बाद इनकम हमेशा ही हमारी कंजम्पशन एक्सपेंडिचर या हमारी एग्रीगेट डिमांड को सरपास कर जाती है, ठीक है? दैट मीन्स यहाँ से हमें सीधा सीधा पता चल रहा है कि इनकम और जो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है या एग्रीगेट डिमांड जिसको हम कह रहे हैं, बोथ आर इंक्रीजिंग बट नॉट इन द सेम प्रोपोर्शन। यू कैन सी इनकम इज इंक्रीजिंग मोर रैपिडली, ओके? जैसे 2020 के जंप्स में इनकम इंक्रीज हो रही है, 0 to 20, 20 to 40, 40 to 60, ठीक है? 2020 के जंप्स में इनकम इंक्रीज हो रही है बट द एग्रीगेट डिमांड इज राइजिंग इन जंप्स ऑफ 10, 0 to 10, सॉरी 10 to 20, 20 to 30, 30 to 40। ऑब्वियसली एट अ पॉइंट समवेयर इनकम विल सरपास, क्योंकि वो उससे डबल इंक्रीज हो रही है, ठीक है? सो आफ्टर दिस लेवल, ओके, आफ्टर सेकेंड स्टेप हियर, इनकम इज 40 एंड एग्रीगेट डिमांड और कंजम्पशन इज 30, दैट मीन्स द डिफरेंस ऑफ रुपीज 10, ओके? यहाँ पे 10 का डिफरेंस है इन दोनों के बीच में, ये 10 क्या माना जाएगा? दिस विल बी कॉल्ड एज द सेविंग्स। इनकम ज्यादा है, खर्चा कम है, एक्सपेंडिचर या कंजम्पशन एक्सपेंडिचर या एग्रीगेट डिमांड कम है, सो द डिफरेंस ऑफ इनकम एंड एग्रीगेट डिमांड विल बी टर्म्ड एज सेविंग्स ऑफ द कंज्यूमर। ये हमारी सेविंग्स बन जाएगी, ठीक है? एंड एज एंड वेन एज एंड वेन इनकम इंक्रीजेस, क्लियर, सेविंग्स ऑल्सो इंक्रीजेस। सी, यहाँ पे सेविंग्स थी 10, यहाँ पे सेविंग्स हो गई है 20, ओके? कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी इंक्रीज हो रहा है 10, 20, 30, 40 इनकम के साथ साथ, ठीक है? लेकिन कहीं ना कहीं सेविंग भी तो इंक्रीज हो रही है, क्योंकि सेविंग भी हमारी इनकम के साथ डायरेक्टली या फिर पॉजिटिवली रिलेटेड है। जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी वैसे वैसे ह्यूमन बींग की सेविंग भी इंक्रीज होती जाती है, ठीक है? ये हम सेविंग फंक्शन में पढ़ेंगे आगे, ओके? सो बेसिकली एडी शेड्यूल में हमें क्या पता चला कि एग्रीगेट डिमांड और इनकम पॉजिटिवली रिलेटेड है। दूसरा, कभी भी एग्रीगेट डिमांड जीरो से शुरू नहीं होती है, क्यों? क्योंकि सर्वाइवल के लिए हमें कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करना ही करना पड़ेगा, ठीक है? एंड अगर हम सेविंग्स की बात कर ही रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे जब इनकम जीरो है, इनकम लेवल जीरो है एंड कंजम्पशन इज देयर, ओके, वी आर स्पेंडिंग सम अमाउंट ऑफ मनी इररिस्पेक्टिव ऑफ द
level of income. That means if the level of income is zero, we are still spending. Okay, तो ये कैसे spend कर रहे हैं? हम borrow कर रहे होंगे, ठीक है? So हमारी borrowings जो है हमारी savings को negative में ले जाती है, ठीक है? Clear? Till the point where income is less than aggregate demand, okay? Till the point where income is less than aggregate, यहाँ पे हमने सिर्फ एक ही पॉइंट में कम लिया है इनकम, हम दो या तीन पॉइंट तक या स्टेप्स तक भी दिखा सकते हैं, ठीक है? जितना ज़्यादा लंबी टेबल बनाओगे उतने ज़्यादा स्टेप्स तक आप डिफरेंस दिखा सकते हैं, ठीक है? So till the point where income is less than aggregate demand, okay? उस पॉइंट तक जहाँ पे इनकम जो है एग्रीगेट डिमांड से कम है, ठीक है? इनकम इज लेस देन एग्रीगेट डिमांड, इनकम इज लेस देन एग्रीगेट डिमांड, टिल दैट पॉइंट सेविंग्स विल बी नेगेटिव, ओके? सेविंग्स हमारी नेगेटिव में होंगी, क्लियर? तो जब तक इनकम कम होती है कंजम्पशन एक्सपेंडिचर से, तब तक हमारी सेविंग्स नेगेटिव में रहती है, ठीक है? तो ये था हमारा एडी शेड्यूल, इसी शेड्यूल के बेस पे हम एडी कर्व ड्रॉ करेंगे, ठीक है? सो व्हाट इज एडी शेड्यूल? एडी शेड्यूल इज द टेबुलर प्रेजेंटेशन ऑफ द रिलेशनशिप ऑफ इनकम एंड एग्रीगेट डिमांड, एग्रीगेट डिमांड और इनकम का जो रिलेशनशिप है उसकी टेबुलर प्रेजेंटेशन ही एडी शेड्यूल है, ओके? सो ऑन द बेसिस ऑफ द शेड्यूल, एडी शेड्यूल के बेस पे हम एडी कर्व जो है वो ड्रॉ किए, ठीक है? सो बेसिकली कर्व वही है जो हम पहले भी डिमांड चैप्टर में पढ़े हैं, द ग्राफिक प्रेजेंटेशन ऑफ, ओके, द ग्राफिक प्रेजेंटेशन ऑफ द रिलेशनशिप ऑफ इनकम एंड एग्रीगेट डिमांड इज कॉल्ड एडी कर्व, ओके? द ग्राफिक प्रेजेंटेशन ऑफ द रिलेशनशिप ऑफ एडी एंड इनकम, इनकम और एडी के जो रिलेशनशिप है उसको जो हम ग्राफिकली प्रेजेंट करते हैं तो उसको हम कर्व की फॉर्म में पढ़ते हैं, ओके? सो जैसे हमने शेड्यूल बनाया था, ठीक है, शेड्यूल में हमारे पास एग्रीगेट डिमांड और इनकम हमने दिखाया था, ओके? उसी के बेस पे हमने कर्व ड्रॉ किया है, क्लियर? सो दिस इज द इनकम वाई कर्व, ठीक है, जो कि मींस व्हिच इज राइजिंग राइट फ्रॉम द पॉइंट ऑफ ओरिजिन एट अ 45 डिग्री एंगल, ओके? एंड एडी कर्व इज समवेयर एट पॉइंट 10, ओके, जो कि जीरो से ना शुरू होके 10 से शुरू होगा, क्योंकि एग्रीगेट डिमांड या कंजम्पशन की वजह से सर्वाइवल के लिए कंजम्पशन करना ही करना पड़ेगा, सो ये कभी भी जीरो से शुरू नहीं होगी। एंड एट 20, एट पॉइंट 20, ठीक है, बोथ आर इक्वल, ओके, एंड दिस पॉइंट इज नोन एज ई, क्लियर? सो दिस पोर्शन बिफोर ई, बिफोर पॉइंट ई, दिस शेडेड पोर्शन और लाइंड अप पोर्शन इज, और टिल या फिर दिस पोर्शन शोज दैट एग्रीगेट डिमांड इज ग्रेटर देन इनकम, इस पोर्शन में हमारे पास एग्रीगेट डिमांड इनकम से ज्यादा है, एंड बियॉन्ड पॉइंट ई, ओके, पॉइंट ई के बियॉन्ड जो ये हमें दिख रहा है, ठीक है, ये पोर्शन है, यहाँ पे हमारी इनकम जो है एग्रीगेट डिमांड से ज्यादा है, ओके, पॉइंट ई के बियॉन्ड इनकम सरपास कर जाती है एग्रीगेट डिमांड को, ओके, यहाँ पे ये पोर्शन जो है उस सेविंग्स को दिखाएगा, ठीक है? यस, तो ये था हमारा ग्राफिक प्रेजेंटेशन या फिर एडी कर्व। नेक्स्ट हम आते हैं कंपोनेंट्स ऑफ एग्रीगेट डिमांड, ठीक है? एग्रीगेट डिमांड के क्या कंपोनेंट्स हैं, कितने कंपोनेंट्स हैं, तो हम डिफरेंट इकोनॉमिक स्ट्रक्चर्स में इसको पढ़ेंगे। जैसे हमने कहा कि हमारे पास दो तरह की इकोनॉमी होती है, एक ओपन इकोनॉमी और दूसरी क्लोज इकोनॉमी, ओके? तो इस ओपन इकोनॉमी और क्लोज इकोनॉमी के बेस में ही हम कंपोनेंट्स ऑफ एग्रीगेट डिमांड डिस्कस करेंगे, ठीक है? सो व्हेन वी आर हैविंग द ओपन इकोनॉमी, ओके, सॉरी क्लोज्ड इकोनॉमी, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट द क्लोज्ड इकोनॉमी। तो क्लोज्ड इकोनॉमी को हमने दो पार्ट्स में हम डिवाइड करते हैं, ठीक है? जब वहां पे दो पार्टीज हैं, एक कंज्यूमर और एक प्रोड्यूसर, ठीक है? इन अ क्लोज्ड इकोनॉमी, इन अ क्लोज्ड इकोनॉमी देयर आर टू पार्टीज, वन इज द कंज्यूमर एंड द अदर वन इज द अदर वन इज प्रोड्यूसर, ठीक है? इन ए क्लोज इकोनॉमी कॉम्पोनेंट्स ऑफ एडी इज द टॉपिक। किस किस से मिलके बना है एग्रीगेट डिमांड, किस किस से मिलके बनेगा, ठीक है? कॉम्पोनेंट्स ऑफ एडी एग्रीगेट डिमांड किसमें, इन एन इन अ क्लोज इकोनॉमी, क्लोज इकोनॉमी में मीन्स जब हमारे पास फॉरेन ट्रेड नहीं है, ठीक है? इम्पोर्ट्स एंड एक्सपोर्ट्स हम नहीं कर रहे हैं, ठीक है? फॉरेन डिमांड को हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं, डोमेस्टिक डिमांड को ही डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है? सो दैट इकोनॉमी विल बी कंसिडर्ड एज
क्लोज्ड इकोनॉमी, ठीक है, फॉरेन डिमांड या फॉरेन मार्केट्स हम यहाँ पे नहीं कंसिडर कर रहे हैं, ठीक है। सो इन अ क्लोज्ड इकोनॉमी टू पार्टीज आर देयर, द कंज्यूमर एंड द अदर वन इज प्रोड्यूसर, दो पार्टीज है, एक तो इसको हम कंज्यूमर को हाउस होल्ड लिखें तो बेटर है, क्योंकि हम यहाँ पे प्रोड्यूसर को भी कंज्यूमर ही बनाएंगे, ठीक है। तो फर्स्ट पार्टी को हम कंज्यूमर की बजाय हाउस होल्ड लिखेंगे, हाउस होल्ड सेक्टर एंड प्रोड्यूसर सेक्टर, ओके, इन अ क्लोज इकोनॉमी, एंड अ क्लोज इकोनॉमी इज टू सेक्टर इकोनॉमी। ये हम पहले पढ़े हैं शुरू के चैप्टर्स में, टू सेक्टर मॉडल, थ्री सेक्टर मॉडल, फोर सेक्टर मॉडल, ओके। सो इकोनॉमी इज क्लोज्ड इकोनॉमी एंड वी आर डिस्कसिंग टू सेक्टर मॉडल, ओके। दो सेक्टर्स हैं इकोनॉमी में, वन इज द हाउस होल्ड सेक्टर एंड द अदर वन इज द प्रोड्यूसर सेक्टर, ओके। हाउस होल्ड सेक्टर एंड प्रोड्यूसर सेक्टर्स की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, एक क्लोज्ड इकोनॉमी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ओके। सो हाउस होल्ड और प्रोड्यूसर दोनों ही डिमांड, क्योंकि एग्रीगेट डिमांड हम पढ़ रहे हैं, दोनों की डिमांड कॉम्पोनेंट्स को हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो हाउस होल्ड भी डिमांड करता है, प्रोड्यूसर भी डिमांड करता है, ठीक है, क्लियर। कैसे? हाउस होल्ड डिमांड फॉर कंजम्पशन, ओके, हाउस होल्ड डिमांड फॉर कंजम्पशन, कंजम्पशन ऑफ गुड्स के लिए जो डिमांड करता है, ठीक है, वो हाउस होल्ड की डिमांड हो जाएगी। एंड प्रोड्यूसर किस लिए डिमांड करता है गुड्स एंड सर्विसेज की? फॉर प्रोडक्शन, ओके, फॉर प्रोडक्शन, द प्रोड्यूसर सेक्टर विल डिमांड फॉर प्रोडक्शन, रॉ मटेरियल की डिमांड है, ह्यूमन बींग्स की डिमांड है, वॉट एवर जो भी है सर्विसेज वो डिमांड कर रहा है, गुड्स डिमांड कर रहा है, तो प्रोड्यूसर सेक्टर भी डिमांड करता है, ओके। तो दोनों की डिमांड, ठीक है, क्या बन जाएगी जब क्लोज इकोनॉमी है, एंड द क्लोज इकोनॉमी इज टू सेक्टर मॉडल, ओके। सो दोनों की डिमांड, हाउस होल्ड भी डिमांड कर रहा है कंजम्पशन के लिए, एंड प्रोड्यूसर भी डिमांड कर रहा है, ठीक है। सो जो प्रोड्यूसर की जो डिमांड है प्रोडक्शन के लिए, उस डिमांड को हम इन्वेस्टमेंट कहेंगे, ठीक है, क्यों? क्योंकि ये गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करके उसे बेच देगा, खुद कंज्यूम नहीं करेगा, जिससे उसको इनकम जनरेट होगी, ठीक है, तो उसकी इन्वेस्टमेंट मानी जाएगी। सो हाउस होल्ड की जो डिमांड है फॉर कंजम्पशन, दैट विल बी टर्म्ड एज सी, कंजम्पशन, ओके, एक्सपेंडिचर, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, वो कंजम्पशन के लिए अपनी नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए मनी स्पेंड करेगा। वो जो प्रोड्यूसर सेक्टर की जो डिमांड है फॉर प्रोडक्शन, रॉ मटेरियल की डिमांड करेगा और अदर सर्विसेज की डिमांड करेगा, एंड दैट डिमांड इज फॉर द पर्पज ऑफ प्रोडक्शन, ओके। सो एंड प्रोड्यूस्ड आउटपुट इज सोल्ड आउट इन द मार्केट और विल बी सोल्ड आउट इन द मार्केट बाय द प्रोड्यूसर, ओके। सो जो प्रोड्यूस्ड आउटपुट है उसे बेच देगा और इनकम अर्न करेगा। सो ये इसका क्या हो गया? इन्वेस्टमेंट, क्लियर। So this will be the investment expenditure, clear? So two sector model mein AD will be equal to, AD is equal to C plus I, where C is consumption expenditure and I is investment expenditure, okay? So closed economy mein jahan pe hum two sector model ki baat kar rahe hain, to wahan pe aggregate demand bhi iske equal ho jayegi, consumption expenditure aur investment expenditure ke equal ho jayegi, clear? Now, if the closed economy अब थ्री सेक्टर, ओके, अगर इस क्लोज्ड इकोनॉमी हम तीन, इस क्लोज्ड इकोनॉमी में अगर हम तीन सेक्टर से थ्री सेक्टर मॉडल डिस्कस करते हैं, ठीक है, तो किस तरीके से एग्रीगेट डिमांड कैलकुलेट होगी, ठीक है। सो इन अ क्लोज्ड इकोनॉमी ऑफ थ्री सेक्टर, ओके, सो द नेक्स्ट वन इज थ्री सेक्टर क्लोज्ड इकोनॉमी, थ्री सेक्टर क्लोज्ड इकोनॉमी, इकोनॉमी कीप रिमेंबर क्लोज ही है हमारे पास, ठीक है, हमने फॉरेन ट्रेड की बात नहीं की है, फॉरेन डिमांड हम यहाँ पे डिस्कस नहीं कर रहे हैं। सो थ्री सेक्टर है, तो थर्ड सेक्टर, दो दो सेक्टर हम बात कर चुके हैं, हाउस होल्ड सेक्टर एंड प्रोड्यूसर सेक्टर, थर्ड सेक्टर कौन सा इंक्लूड हो जाएगा यहाँ पे? गवर्नमेंट, ओके, गवर्नमेंट भी डिमांड करती है गुड्स एंड सर्टेन गुड्स एंड सर्विसेज की, गवर्नमेंट भी डिमांड करती है कंजम्पशन के लिए या फिर इन्वेस्टमेंट के लिए। तो गवर्नमेंट डिमांड में दोनों बात आती हैं, कंजम्पशन भी आती है और इन्वेस्टमेंट भी आती है, ओके। फॉर एग्जाम्पल गवर्नमेंट जो है फूड ग्रेन्स परचेज करती है फार्मर्स से टू डिस्ट्रीब्यूट इट टू द जनरल पब्लिक, ओके, लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, गरीब लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए अगर ग्रेन्स, फूड ग्रेन्स खरीदती है तो फूड ग्रेन्स की डिमांड कर रही है गवर्नमेंट, ओके।
क्लियर। सो डिमांड तो हुई गवर्नमेंट के पार्ट पे, गवर्नमेंट की तरफ से, लेकिन ये जो डिमांड डिमांड की है, खरीदा है, तो एक्सपेंडिचर किया होगा, तो एक्सपेंडिचर कौन सा एक्सपेंडिचर के रूप में ट्रीट होगा? दिस एक्सपेंडिचर विल बी ट्रीटेड एज द कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, बिकॉज ये कंजम्पशन पर्पज के लिए खर्च किया है या डिमांड किया गया है। ओके, एंड फॉर इन्वेस्टमेंट पर्पजेज, फॉर एग्जाम्पल, द गवर्नमेंट इज स्पेंडिंग मनी फॉर बिल्डिंग ब्रिजेस, डैम्स, रोड्स एंड अदर इंफ्रास्ट्रक्चर सर्विसेज, ठीक है, लाइक पावर हाउसेज, ठीक है, या पावर जनरेशन के लिए खर्च कर रही है, तो ये इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर है, ठीक है, क्योंकि ये खर्चा किया तो एक टाइम है, लेकिन इसका यूज जो है, ठीक है, इसकी यूटिलिटी काफ़ी लंबे समय तक हमें मिलने वाली है, वो रोड्स, ब्रिजेज, डैम्स, पावर हाउसेज, हम काफ़ी लंबे समय तक उनकी सर्विसेज यूज करेंगे, ठीक है, और प्रोडक्शन या प्रोडक्टिव एक्टिविटीज में वो यूज़ हो रही है मेनली, सो वो इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर होगा, ठीक। सो गवर्नमेंट का जो एक्सपेंडिचर है वो दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर भी करती है गवर्नमेंट और कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी करती है, ठीक है, क्लियर। लेकिन उनको हम अलग अलग कॉम्पोनेंट के रूप में नहीं लिखेंगे, एक ही एक्सपेंडिचर दिखाया जाएगा, दैट इज गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। ओके, सो इन अ क्लोज इकोनॉमी ऑफ थ्री सेक्टर्स, ओके, वेयर थ्री सेक्टर्स आर देयर इन अ क्लोज इकोनॉमी, एग्रीगेट डिमांड विल बी इक्वल टू सी कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, हाउस होल्ड तो वहाँ पे होगा ही होगा, प्लस आई इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर ऑफ द प्रोड्यूसर सेक्टर भी होगा, ये टू सेक्टर मॉडल में भी था, प्लस एड क्या हो जाएगा, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। ओके, एंड गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर इंक्लूड कंजम्पशन प्लस इन्वेस्टमेंट, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर में कंजम्पशन और इन्वेस्टमेंट दोनों चीज़ें इंक्लूडेड है, गवर्नमेंट कंजम्पशन पर्पज के लिए भी खर्च करती है एंड इन्वेस्टमेंट पर्पज के लिए भी खर्च करती है, ठीक है। तो इस तरीके से क्लोज इकोनॉमी में हमारा जो एग्रीगेट डिमांड है इस तरीके से डिस्कस करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आता है जब हम बात करें एक ओपन इकोनॉमी की, ठीक है, जब हमने अपनी इकोनॉमी को ओपन अप कर दिया है, तो यहाँ पे फॉरेन डिमांड या फॉरेन मार्केट की डिमांड को भी हम कंसीडर करेंगे। ओके, सो एक और पॉइंट है, एक और कंपोनेंट ऐड हो जाएगा, ठीक है, जो हम फोर सेक्टर मॉडल में पढ़े थे, तो ओपन इकोनॉमी में हमारे पास फोर सेक्टर मॉडल आएगा। सो कंपोनेंट्स ऑफ एडी, ठीक है, वो गलत रब हो गया है, ओके, बात कंपोनेंट्स की ही हम कर रहे हैं, बट इकोनॉमी हमने ओपन अप कर दी है, ठीक है। सो कंपोनेंट्स ऑफ एडी इन एन ओपन इकोनॉमी अब हम डिस्कस करेंगे। इन एन ओपन इकोनॉमी है वही कंपोनेंट्स ऑफ एडी ही हम डिस्कस कर रहे हैं, बट इट इज इन ओपन इकोनॉमी। नाउ वी हैव ओपनड अप आर इकोनॉमी टू द फॉरेन मार्केट। ओके, सो फॉरेन डिमांड भी यहाँ पे कंसिडर की जाएगी, ठीक है। फॉरेन डिमांड में हमारे पास फॉरेन मार्केट्स के लिए जो डिमांड है, ठीक है, उसमें हम एक्सपोर्ट्स एंड इम्पोर्ट्स दो चीज़ें स्टडी करते हैं, लेकिन बात डिमांड की हो रही है, ठीक है, क्लियर, बात डिमांड की हो रही है, उन प्रोडक्ट्स की डिमांड जो हमने प्रोड्यूस किए हैं, तो फॉरेन में डिमांड। ओके, सो इम्पोर्ट्स भी डिमांडेड है, लेकिन वो किस तरह से, कौन डिमांड कर रहा है, हमारे जो लोग हैं, दैट मीन्स डोमेस्टिक डिमांड। ओके, इम्पोर्ट्स यहाँ पे आ रहे हैं, फॉरेन प्रोडक्ट्स हैं, लेकिन डिमांड हम लोग कर रहे हैं, ठीक है, हमें वो डिमांड नहीं चाहिए, हम नेट डिमांड की बात कर रहे हैं। ओके, एग्रीगेट डिमांड, क्लियर, नेट डिमांड, तो एक्सपोर्ट्स में से हम इम्पोर्ट्स माइनस कर देंगे तो हमारे पास नेट डिमांड आ जाएगी उन गुड्स एंड सर्विसेज की जो हमने प्रोड्यूस किए हैं, और उनकी फॉरेन डिमांड। ओके, सो एक और पार्ट ऐड हो जाएगा, ईडी विल बी इक्वल टू सी प्लस आई प्लस जी प्लस एक्सपोर्ट्स माइनस इम्पोर्ट्स, इसको हम ऐसे लिखेंगे, नेट एक्सपोर्ट्स होते हैं हमारे पास, ठीक है, एक्सपोर्ट्स माइनस इम्पोर्ट्स, दैट इज द नेट डिमांड ऑफ द गुड्स विच आर प्रोड्यूस्ड, एक्सपोर्ट माइनस इम्पोर्ट इज द नेट डिमांड ऑफ द गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस्ड इन आर डोमेस्टिक इकोनॉमी और विद इन द डोमेस्टिक बाउंड्री। ओके, सो ये हमारा ओपन इकोनॉमी में जो एग्रीगेट डिमांड है, हम इस तरीके से ओपन इकोनॉमी में निकालेंगे, क्योंकि ओपन इकोनॉमी में हमारे पास फॉरेन डिमांड भी इंक्लूड हमने कर ली है, ठीक है। नेक्स्ट हम कंजम्पशन फंक्शन पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। ओके,